नीले रंग की कमी से तमाम किस्म के दमागी इमराज गर्दन और कमर में दर्द रीढ़ की हड्डी के मोहरों में खराबी डिप्रेशन एहसास महरूमी कमज़ोर कुवत इरादी जैसे इमराज पैदा होते हैं इमराज लाक हो जाने से ख्वाबों की कैफियात बदल जाती हैं इमराज से छुटकारा पाने के लिए लाशोर इस अंदाज में रहनुमाई करता है कि मरीज़ ख्वाब में नीला रंग या नीले रंग से मरकब अशिया को देखता है वो देखता है कि मैं नीले आसमान के नीचे मौजूद हूँ कभी नीली रोशनियों की बारिश होते और खुद को उस बारिश में भीगते हुए देखता है और कभी उसे अपना सरापा नीली रोशनियों का बना हुआ नजर आता है जर्द रंग की मकदारों में एतदार न रहे तो निज़ाम हजम हप्स रिया आँतों की दिक पेचश कब्स बवासर मादे का अल्सर वगैरह बीमारियाँ लाक हो जाती हैं मादी जिसम के गिरद रोशनियों के हाले में जब ज़र्द रंग की कमी हो जाती है तो ख्वाब में इसके इशारात मिलने लगते हैं मरीज़ ख़ुद को दर्द लिबास में मरबूस देखता है कभी खाने पीने की अशिया में ज़र्द रंग गालिब नजर आता है सरसों के फूल के खेत नज़र आते हैं ऐसे फल खब में नज़र आते हैं जिनमें ज़र्द रंग गालिब होता है नारंगी रंग से मजयन अशिया खब में उस वक्त नज़र आती हैं जब जिसम सीने के अमराज मसलन दिक सिल पुरानी खांसी दमा वगैरह से मुतासर हो हाई ब्लड प्रेशर और ओखून में हिद्दत से पैदा होने वाले जल्दी बीमारियां खारिश आतशक सोजाक छीप एग्जिमा वगैरह से शिफायाबी के लिए मरीज सब्ज रोशनी खुद पर मुहित देखता है या ये देखता है कि पूरे माहौल में सब्ज रोशनी फैली हुई है सुरख रंग की कमी वाक होने लगती है तो लो ब्लड प्रेशर एनिमिया गठिया दिल का घटना दिल का डूबना तवानाई का कम महसूस होना नर्वस ब्रेकडाउन दिमाग में मायूसकुन ख्याल आना बुजदली मौत का खौफ और डिप्रेशन जैसे अमराज आदमी को घेर लेते हैं ऐसी सूरत में सुरख रंग खाप में ज्यादा नजर आते हैं इस बात की तरफ इशारा है कि जिसम में सुरख रंग की कमी हो गई है जिनसी इमराज लाक होने की वजह जामनी रंग की कमी है जब मर्गी जहन में मनफी ख्याल आना दुनिया बेजारी जहन का माउफ होना वगैरह ऐसे अमराज है जो गुलाबी रंग की कमी को ज़ाहिर करते हैं और ख्वाब में आदमी इस रंग को बार बार देखता है खाब में जब रंग नजर आते हैं तो तबियत उनको देखकर खुश होती है या बेजारी महसूस करती है बेजारी का एहसास उन रंगों की ज़्यादती का मजर है जबकि तबियत का मिलान मुतलका रंग की कमी को ज़ाहिर करता है यूनानी हकीम बीमारियों का इलाज भी ख्वाब के जरिए तलाश करने की कोशिश करते थे जब उनके पास कोई मरीज़ आता था तो उसे वो अपालो के मंदिर ले जाते वहाँ नेला धुला कर उसके ऊपर इत्र और गुलाब छिड़कते थे इतना ज़्यादा गुलाब और इत्र डालते थे कि उसके जिस्म के हर उज्व में खुशबू पस जाती थी मरीज़ को हिपनाटाइज कुर्बानी की खाल पर लिटा देते थे और जो खाप उसे नज़र आता था खाप की अमामत में गौर वफिक्र करके मंदिर के पुरोहित ताबीर निकालते थे और इलाज तजवीज़ करते थे अच्छे और बुरे ख्वाब के सिलसिले में आपसे यह अर्ज़ है कि आ हजूर सल्ला वसलम ने इरशाद फरमाया अच्छा ख्वाब अल्लाह की तरफ से है और बुरा शैतान की जानब से बस जब कोई शख्स पसंदीदा ख्वाब देखे तो सिर्फ उस शख्स से बयान करना चाहिए जिससे मोहब्बत और अकीदत हो और जब मकरू ख्वाब नज़र आए तो उस ख्वाब के शर से और शैतान के फितने से बारगा इलाही में पना मांगे और मुनासिब यह है कि मकर ख्वाब देख कर तीन बार थतकार दे और ऐसा ख़्वाब किसी से बयान न करे हल्ला रिज्क खाने वाले और पाकिजगी ज़िंदगी गुजारने वाले सच्चे ख्वाब देखते हैं जो हजरा डरावने और वसोसों से मतलब ख्वाब ज्यादा देखते हैं उन्हें अपनी अखलाकी हालत का ज़रूर जायज़ा लेना चाहिए बुरा ख्वाब बयान करने की ममानियत की गई है इशाद नबी सल वसम है जब तक ख्वाब बयान न किया जाए उस वक्त तक उसे सबात उस नहीं और जब बयान कर दिया जाए तो जो ताबीर बयान कर दी जाती है उसी तरह वो ताबीर पूरी हो जाती है ख्वाब बयान करने की मानियत इसलिए की गई है कि मबादा ताबीर देने वाला पूरी ताबीर ना दे दे और आम मुशाह भी यही है कि जैसी ताबीर बता दी जाती है ख्वाब देखने वाले का जहन उसको वैसा ही कबूल कर लेता है और ख्वाब की ताबीर उस ही के मुताबिक ज़ाहिर हो जाती है ख्वाब देखने के बाद ख्वाब की ताबीर मालूम करने के लिए आदमी का शौर खाली ब्लैंक होता है और जैसी ताबीर दी जाती है वह शौरी तौर पर उसे बिला चूँच चरा कबूल कर लेता है चूंकि ताबीर के नकोश यकीन के पैटर्न में दाखिल हो जाते हैं इसलिए वो वही मज़र बन जाता है जो ताबीर बताई जाती है खाप किसी दोस्त साले या आलम बामल या साहेब मुशाह से बयान करना चाहिए क्योंकि ये लोग हतलकान ख्वाब की ताबीर अच्छी बताते हैं खाप ऐसे शख्स को बताना चाहिए कि जो हमदर्द नेक और साल हो ख की ताबीर का कुछ ना कुछ इल्म रखता हो खताबीर बयान करने वाले शख्स का जिन गैर जानबदार न्यूट्रल होना बहुत ज़रूरी है वो लोगों का हमदर्द हो शोर और लाशोर के बाहम रिश्ते को जानता और समझता हो खप हाँ तो के गैब के पसे पर्दा देखा जाता है इसलिए मुअब्बर के लिए ज़रूरी है कि वो किसी न किसी हद तक गैब की दुनिया से वाकिफ़ हो बेदारी के हवास के मुकाबले में ख्वाब हाँ के हवास की रफ्तार साठ हज़ार गुना ज्यादा है इसलिए ख्वाब हाँ की ताबीर वही शख्स दे सकता है जो ख्वाब हाँ के हवास से वाकिफ हो खाप हाँ की ताबीर में कोई हादसा छुपा हुआ हो तो फौरी तौर पर हादसे की निशानदेही नहीं करनी चाहिए एहतियाती तदाबीर बताकर सदगा व खैर की तरगीब देनी चाहिए खाप हाँ की ताबीर का इलम सीखने से नहीं आता ये इलम अल्लाह की तरफ से अता होता है खाप हाँ की ताबीर के बारे में मुस्ंद किताबें कौन सी हैं फन ताबीर में आज तक जिस कदर किताबें लिखी गई हैं उनमें सबसे ज़्यादा जाम जफ़ीम और मुस्त किताब कामिलताबीर मानी जाती है जिसे शेख फजल हुसैन बिन इब्राहिम बिन तकलीसी नेहद आले सलजुक में 21 किताबों में से मुंतखब करके लिखा है किताब के मौलिफ ने किताब के दिबाचे में बयान किया है कि मैंने किताब कामिल ताबीर मदवन करके सुल्तान कजल अरसलान सान बिन सुल्तान मसऊद नासिर सरजुकी वालिया रूम शाम को पेश किया ये किताब तकरीबन आठ साल पहले तालिफ हुई थी ख्वाब और ख़ब की ताबीर पर हर जबान में बेशुमार किताबें लिखी गई हैं लेकिन इल्म खब और ताबीर ख़्ब के सिलसिले में जो किताबें फ़ी जमाना लाइब्रेरी में मिलती हैं उनके नाम ये हैं किताबुल वसूल हज़रत दानियाल किताबु तकसीम हज़रत इमाम जाफ़िर सादिक, किताब जामे हज़रत इमाम महमद बिन सीरीन किताब दस्तूर हज़र इमाम इब्राहिम करमानी किताब अरशाद हज़र इमाम जाबर मगरबी किताबिर हज़र इमाम इस्मा बिन अशअस किताब बत ताबिर हज़र हाफिज बिन इसहाक किताब ताबिर हर हाफिज बिन इसहाक किताब एज़ाफ ताबिर हज इमाम फ़करी किताब ताबिर बताउस किताब दलाल वलमनामद नाम नामूम किताब मबाद ताबिर नाम नामूम किताब काफी रोया नाम नामूम किताब मफराहरिया नाम नामालूम किताब तुफतुलमलूक नाम नामूम कलम रोया के मदारज كالندر بابا اوليا جزاك الله واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين